धामगाव रेल्वे शहरामध्ये रमजान ईद म्हणजे ईद फित्र गुरुवारी उत्साहात व शांततेत पार पडली सकाळी आठ वाजून वीस मिनिटांनी ईदची सामुदायिक नमाज धामगाव रेल्वे शहरातील ईदगाह मैदानावर पार पडली मरकज जामा मस्जिदचे इमान हाफिज अख्तर यांच्या मार्गदर्शनाखाली झालेल्या नमाजासाठी शहरातील मुस्लिम बांधव हजारोंच्या संख्येने उपस्थित होते रमजान महिन्याच्या तीन दिवसांच्या उपवासनंतर बुधवारी संध्याकाळी चंद्रदर्शन झाल्याने गुरुवारी ईद सर्वत्र उत्साहात साजरी करण्यात आली शहरातील दत्तापूर येथील मदीना मस्जिद तसेच चिश्शित्ता उस्मानिया मस्जिद इस्लामपुरे येथील ताजिया चिश्शित्ता मस्जिदमध्ये मुस्लिम भावकांनी नमाज अदा केली नरकस जामा मस्जिद के इमाम हाफिज अख्तर मार्गदर्शना खाली नमाजा साहर के मुस्लिम बान्धव हजारों संख्य में उपस्थित होते दत्तापुर कब्रस्तान ईदगाह यहाँ पर आज जो है ईद उल फित्र की नमाज पुर अमन तरीके से पुर सुकून तरीके से अदा की गई है हम अल्लाह तबारक वाल का इस पर शुक्र अदा करते हैं और अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक वाला इस ईद को पूरे आलम के लिए खुशियों का दिन बनाए और खसूस हमारे मुल्क के लिए अमन और सुकून और शांति का अल्लाह तबारक व ताल इसको ज़रिया फ़रमाए इसी तरह हमारा मुल्क जो है पुरान तरीके से पुरसकून तरीके से और आपसी भाईचारगी के ज़रिए से हम आपसी त्यौहार जो है मनाते रहे और त्यौहारों की जो खुशियाँ हैं वो आपस में जो है बाँटते रहे हम अल्लाह तबारक व ताली से इसकी दुआ व अल्तजा करते यावेळी ईदगाह मैदानावर दत्तापूर धामणगाव कब्रिस्तान कमिटीचे अध्यक्ष शेख मुर्तुजा सचिव वसीम अन्सारी कार्याध्यक्ष एजाज खान उपाध्यक्ष अहमद खान यांच्या नेतृत्वामध्ये नमाज अदा करण्यासाठी व्यवस्था करण्यात आली आज की जो ये नमाज़ पढ़ी गई है कब्रस्तान कमेटी के जो तैयार करदा इस जगह पे पढ़ी गई है और कब्रस्तान की तरफ से तमाम ही गांव वालों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं कब्रस्तान कमेटी हमेशा ही ऐसे काम के लिए आगे रहती है इसमें हमारे कब्रस्तान कमेटी के अध्यक्ष शेख मुर्तुजा और उपाध्यक्ष अहमद खान सचिव वसीम अंसारी साहब ये जो है पूरे जोश और खरोश से अपना ये काम करते रहते हैं और हमें आगे भी उम्मीद है कि ये इसी तरह से काम करते रहेंगे ईद शांततेत होण्यासाठी दत्तापूर पोलीस स्टेशनचे ठाणेदार नितीन देशमुख यांच्या नेतृत्वाखाली ईदगाह मैदान व शहरातील विविध भागात चोक पोलीस बंदोबस्त ठेवण्यात आला तसेच घरोघरी शिरखुर्मा गुलगुले व बिर्याणीचा बेत होता शहरात दिवसभर मुस्लिम बांधवांसह इतर समाज बांधवांनी एकमेकांना भेटून ईदच्या शुभेच्छा दिल्यात ईदनिमित्त शहरात सामाजिक एकतेचे दर्शनही घडले